एक प्राचीन मंदिर के सामने एक धूल भरी सड़क निराशा के लिए मंच तैयार करती है। रामू मंदिर के बाहर बैठा है। थकान उसके चेहरे पर गहरी अंकित है। भोला, रामू का वफादार कुत्ता, उसकी ओर देखता है, मौन समर्थन प्रदान करता है। राम लमेंट करता है, आज भी कुछ नहीं मिला। भोला, हम अपना पेट कैसे भरेंगे? भोला एक आशावादी पूंछ हिलाता है। सांत्वना का एक मौन वादा। मंदिर के धुंधले कोने में रामू और भोला गहरी नींद में सो रहे हैं, बाहर चल रहे तूफान से बेखबर। रामू जागता है। उसका दिल अपने वफादार साथी के प्रति आभार से भर जाता है।